दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेरे इस चैनल में। दोस्तों आज मैं आप लोगों को फनी बैकग्राउंड म्यूजिक आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं इजीली, जो कि आपको इस समय दिख रहा होगा। म्यूजिक आप विदाउट कॉपीराइट आप फ्री में कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, तो आज आपको इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। आपको हम इस वीडियो में 3 वेबसाइट बताएंगे, आप वहाँ से ईजिली बिल्कुल आसानी से तीनों वेबसाइट से आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर और आपको डाउनलोड करके हम दिखाते हैं। तो फाइनली दोस्तों हम आ चुके हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर, और हमको वहाँ पर कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है। तो जनरली यहाँ पर हम क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लिए। क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद सबसे पहली वेबसाइट आपको बताने जा रहा हूँ। इसमें आप सर्च करेंगे माई इंस्टेंट्स, देख सकते हैं उस वीडियो का, इसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा तीनों वेबसाइट का। सबसे पहले आपको माई इंस्टेंट वेबसाइट यहाँ पर टाइप करने के बाद सबसे पहली वेबसाइट खुलेगी, इस पर हमको क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के देख सकते हैं फनी साउंड बहुत सारे आ चुके हैं, और आपको हम चला कर भी यहाँ पर दिखा देते हैं, और डाउनलोड करके भी इस वीडियो में हमको आज आपको हम दिखाने वाले हैं, देख सकते हैं। और इसको डाउनलोड करने के लिए यहाँ नीचे दे रहा है, इस पर हम क्लिक करेंगे। जैसे नीचे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद डाउनलोड MP3 आसानी से इस पर हम क्लिक करके आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है, देख सकते हैं आपके सामने। और सेकंड वेबसाइट आपको मैं बताने जा रहा हूँ। फिर से हमको यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र के हम दोबारा ओपन कर लिए, और सेकंड वेबसाइट आपको बता रहे हैं मिक्सकिट, ठीक है। मिक्सकिट जैसे सर्च करेंगे, सर्च करने के बाद पहली वेबसाइट आएगी, इस पर हम क्लिक करेंगे। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे, यहाँ देख सकते हैं यहाँ हमको वीडियोज है, तो यहाँ पर हमको म्यूजिक सेलेक्ट करना है, साउंड इफेक्ट, ठीक है, साउंड इफेक्ट सर्च करना है। और यहाँ पर जैसे फनी चाहिए, सैड चाहिए, तो हमको यहाँ पर फनी लिख देना है, ठीक है। फनी लिख कर यहाँ पर और हमको सर्च करना है। तो जैसे सर्च करेंगे देख सकते हैं बहुत सारे यहाँ पर आ चुके हैं, देख सकते हैं आ चुका है। और इसको हमको डाउनलोड करना है, साइड में डाउनलोड दे रहा है, डाउनलोड पर हमको क्लिक कर देख सकते हैं आसानी से यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है। तो सेकंड वेबसाइट ये हो गई। और थर्ड वेबसाइट भी आपको जितने भी वेबसाइट बता रहा हूँ दोस्तों, ये बिल्कुल कॉपीराइट फ्री है, आप आसानी से इसको लगा सकते हैं। तो थर्ड वेबसाइट आपको मैं बताने जा रहा हूँ। फिर आप क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेंगे। यहाँ पर सेकंड वेबसाइट आप यहाँ पर सर्च करेंगे पिक्सबाई, पिक्सबाई जैसे यहाँ पर सर्च करेंगे देख सकते हैं आ चुका है। पिक्सबाई सर्च करने के बाद उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर पहली वेबसाइट आ चुकी है, इस पर हम क्लिक कर देंगे। जैसे आ चुका है, आने के बाद यहाँ पर नीचे हमको यहाँ पर नीचे देख सकते हैं बहुत सारे फनी म्यूजिक आ चुके हैं। तो हमको इस पर अगर डाउनलोड करना होगा तो ये डाउनलोड का ऑप्शन दे रहा है, इस पर क्लिक करके हम डाउनलोड करेंगे। आपको प्ले करके दिखा भी देते हैं, देख सकते हैं यहाँ से करेंगे आप आसानी से प्ले हो जाएगा दोस्तों। इस तरीके से आप तीनों वेबसाइट आपको मैं इस वीडियो में बताया हूँ, और आप आसानी से इस तीनों वेबसाइट पे जाकर विदाउट कॉपीराइट म्यूजिक आप फनी म्यूजिक जैसा भी आपको चाहिए आप यहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे दोस्तों। लेकिन आप कोई भी वीडियो बनाएं उसमें कॉपीराइट का डिस्क्लेमर आप ज़रूर यहाँ पर ऐड कर दें। तो आज के लिए बस